आप लोग वो सर ने लिया ना। कॉलेज का मोटिव है कि कॉलेज के बच्चों को कुछ एडिशनल चीज़ें सीखें और जिस बच्चे का मन है वो अपना स्टार्टअप शुरू करे। अच्छा, तो कॉलेज ही पूरा एफर्ट लगा रहा है, आपकी यूनिवर्सिटी ही एफर्ट लगा रहा है, कॉलेज ने स्पॉन्सर किया था सब कुछ। यहाँ से पूरे साल तक कॉलेज स्पॉन्सर करेगा, बुलाएगा, लोगों को बुलाएगा, अगले महीने हो सकता है ड्रोन पे सिखाए, अलग अलग टेक्नोलॉजी पे सिखाएगा। कॉलेज एक एडिशनल एफर्ट कर रहा है आप लोगों के लिए। अब उसका बेनिफिट आपको लेना है, ले, नहीं तो कॉलेज ओपन टू ऑल है। और कॉलेज का क्या फायदा है? अब किसी कॉलेज का पीआर हो जाएगा, है ना। अब एक भी बच्चा जो इतना अच्छा पहुंच गया तो अब कॉलेज को पता कि यार जो बच्चे देखेंगे कि यार इस कॉलेज से इतने अच्छे अच्छे बच्चे निकलते हैं तो मुझे भी इस कॉलेज में जाना है। तो ये कॉलेज का एक्स्ट्रा एफर्ट है आप लोगों के लिए। नहीं भी करेगा तो आप कहोगे नहीं कॉलेज से कि सब कुछ अलग से करा, लेकिन कॉलेज एडिशनल करा रहा है सिर्फ इसलिए आपको कुछ नहीं आने के लिए। कुछ नहीं आता। अब हमारा क्या मोटिव है, हम कितनी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज ला के आपको दिखाएं। जैसे इस पे दिखाया, अगली बार हो सकता है कि पीसीबी डिज़ाइनिंग पे कराएं, या फिर हो सकता है कि वेब टेक्नोलॉजी पे, ऐप डेवलपमेंट पे कराएं अलग डिपार्टमेंट के लिए, हो सकता है ड्रोन टेक्नोलॉजी पे, XYZ अलग अलग टेक्नोलॉजी। फिर क्या होगा, जिसका जिसमें इंटरेस्ट होगा वो करना शुरू करेगा। हाँ, ये सपोर्ट नहीं है, ये थोड़ा सा पैरामीटर हमारे उतने तो ऑप्टिमाइज नहीं थे एक्स्ट्रा, तो ये थोड़ा सा एक्स्ट्रा। अब ये ना अभी अगर ये 1 लाख का होता तो उसमें ये सब और जो बीच में आ गया तो ये भी एक्स्ट्रा। हाँ, ये था बिल्ड प्लेट एडिशन कि क्या होगा कि अगर ये बहुत ज़्यादा मतलब इसकी जो विड्थ अगर ज़्यादा होती तो इसके साथ वो सरफेस एरिया ज़्यादा होता, कॉन्टैक्ट सरफेस एरिया तो निकलने का चांस नहीं होता। अब इसकी इतनी पतली क्रॉस सेक्शनल एरिया थी तो ये हो सकता था जो नोजल जब ड्रैग करेगा उसके ऊपर तो हो सकता है वो उसको उखाड़ी दे जो लास्ट लेयर है। तो अभी जो पिछला स्क्रू था वो इतना बड़ा था तो उसमें उतना फ्रिक्शन था, उतना सरफेस एरिया था कि वो बेल से कभी निकले नहीं। इसमें हमें ये इसको आप कहते हो ब्रिम कह सकते हो, स्कर्ट कह सकते हो, कुछ भी कह सकते हो। बिल्ड प्लेट एडिशन के लिए हम इस चीज़ को यूज़ करते हैं। तो अब नॉर्मल आपने बनाया, उसके बाद अब इसको थोड़ा सा साफ कर लो, रिंग लेकिन ये रिंग मेरी उंगली में तो आएगी नहीं, किसी छोटी बच्चे के या उसके कुछ भी बना सकते हो आप इस पे। ये तो एक सिंपल सा 5 मिनट में ऐड किया तो हो गया, जो आपकी इमेजिनेशन है आप उसके हिसाब से बना सकते हैं। तो ये कंप्लीट प्रोसेस है। एक ये वाला ऑब्जेक्ट दिखाना, ये देखो ना, ये प्रिंट है इससे फंस गई भाई। ठीक है, I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough, you wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through